Good morning, everyone. How are you? You are welcome in our today's session, and this is our session on the topic of simple interest, a very basic session. And in this session, we will discuss the whole concept of the simple interest, and we will also solve the different varieties of questions. Let me just start with our today's session, that is primarily about the topic of the simple interest. Because as you know, in simple interest, the basic thing is that we use some basic terms, that P stands for the principal, R stands for the rate of interest, and T stands for the time. These are the three basic terms, right? और important point क्या है कि जो time होता है, time always we take in years. Time को हम किस में लेते हैं? Years में include करते हैं, ठीक है? At some place if time is given into the month or days, तो वी कन्वर्ट इन टू ईयर्स. और सिमिलरली अमाउंट इज ऑलवेज इक्वल टू प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट. इफ द अमाउंट इज गिवन तो दैट्स इक्वल टू प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट, राइट? तो दिस इज द बेसिक फॉर्मूला, दैट इज इंटरेस्ट, दैट इज प्रिंसिपल इंटू रेट इंटू टाइम डिवाइडेड बाई 100, राइट? तो जनरली वट एवर क्वेश्चन वी हैव, तो फंडामेंटल फॉर्मूला इज दिस वन. Then based on that, we have some different formulas are also there, so that we discuss side by side. I will take 2 minutes of yours only to just let you know about the new batches that are going to be started on Unacademy, starting from 24th of November, 27th of November, and 27th of November for NMED batch also, right? So the benefit on studying with Unacademy is you have access to different educators on the same subject. First thing is that. और second क्या है कि doubt clearing facility है या आपकी testing facility है, तो number of other benefits are also there. अभी जो new कुछ changes किए गए हैं, iconic subscription option is there in which आपके पास facility होता है कि one to one जो doubt solving है वो आपको assist करती है. इसमें live doubt solving by experts and concept at discussion with the expert. That's very important here in the iconic subscription. One-to-one concept and live concept at discussion with the expert. And there is also change, some increase in the sessions also, like for 6 months subscription, new LMP session states you 35 sessions, for 1 year 70 sessions, for 18 months 105 sessions, and for 2 years 140 sessions. इसके साथ साथ देर इज सम फी एट डिस्काउंट ऑल्सो, दैट इज बाय 30th नवंबर. अर्लियर जो 10% ऑफ है, दैट इज बाय द यूजिंग द रेफरल कोड. तो यू कैन यूज माय रेफरल कोड, दैट इज DN10. DN10 इज माय रेफरल कोड, ठीक है? ये आप यूज कर सकते हैं फॉर गेटिंग 10% ऑफ. एंड बाय 30th नवंबर यू हैव एडिशनल 10% अर्ली बर्ड ऑफर ऑल्सो. इट मीन्स देर इज अ ह्यूज बेनिफिट टू यू. तो जैसे आप देख सकते हैं कि प्लस सब्सक्रिप्शन के अंदर 1 ईयर का जो सब्सक्रिप्शन है, तो दैट इज फॉर 18,266, और 18 मंथ का 23,126, 2 ईयर्स का 26,568. इसके साथ साथ जो अदर मैनेजमेंट एंट्रेंस एग्जाम के लिए आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन फैसिलिटी के अंदर, फॉर 1 ईयर द फीस इज 31,995, फॉर 1.5 ईयर 40,297, और ऐसे ही 24 मंथ के लिए 48,599, राइट? मतलब दिस ऑफर इज वैलिड टू यू टिल 30th ऑफ नवंबर. आस्क डाउट फैसिलिटी इज आल्सो प्रोवाइडेड बाय द अनअकैडमी. इसमें क्या रहता है कि यू कैन रेज ए डाउट और ए क्वेरी, एंड यू विल हैव ए सोल्यूशन टू योर क्वेश्चन. एंड द सेकंड पॉइंट इज दैट इफ यूर क्वेश्चन इज यूनिक और न्यू, in that case you will get a detailed video solution of that, right? And all solutions are available for MBA entrance examination. So let me just start with our session now. ye maine aapko ek basic introduction diya hai about this, aur meanwhile jab hum apna ye session continue karenge to aur bhi jo general aaj discussions hai wo hum continue rakhenge, theek hai? dekhiye jaise maine first aapko ye formula bata diya, theek hai? Let us just move on it. Let's take one or two questions here based on it. My first question is, the principal is 2400, rate of interest is 6%, and timing is 146 days, right?
आई हैव टू फाइंड द सिंपल इंटरेस्ट। ओके, तो देखिए यहां बस इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, जैसे ये 146 डेज है तो वी जस्ट कन्वर्ट इन टू द ईयर्स। अब आप इसे ईयर में कन्वर्ट करेंगे तो डिवाइड दिस 146 बाय 365, तो प्रिंसिपल इंटू रेट इंटू टाइम डिवाइडेड बाय 100। मेन थिंग इज दैट कि आपके पास जो टाइम होता है, टाइम इज ऑलवेज टेकन इंटू द ईयर्स। जस्ट सिंप्लीफाई दिस, जीरो आर कैंसल्ड आउट, 7, 3, 2 and 5, राइट। तो दिस इज 144 इंटू 2, दैट इज 288 डिवाइडेड बाय 5, जस्ट डिवाइडेड, 5 विल गो ऑन 5, 25, 38, 7, 50, 7.6 रुपीज, दैट इज योर सिंपल इंटरेस्ट। देयर इज सम मिस्टेक हियर इन द ऑप्शन, तो हमारा जो इंटरेस्ट आ जाएगा ये हमारे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से हम सिंपल इंटरेस्ट फाइंड आउट कर सकते हैं। सिमिलरली वन मोर क्वेश्चन इज देयर। अब देखिए यहां पर क्या है, हमें तो गिवन है, आपको प्रिंसिपल गिवन और अमाउंट गिवन है, करेक्ट, और टाइमिंग गिवन है 3 इयर्स, ठीक है। देखिए हम क्या करते हैं जनरली, जैसे एसआई का जो फॉर्मूला था हमारे पास में, दैट्स प्रिंसिपल इंटू रेट इंटू टाइम डिवाइडेड बाय 100। अगर आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट फाइंड करना है तो दिस इज सिंपल इंटरेस्ट इंटू 100 डिवाइडेड बाय प्रिंसिपल इंटू टाइम। वही अगर आपको टाइम फाइंड करना है तो दैट इज सिंपल इंटरेस्ट इंटू 100 डिवाइडेड बाय प्रिंसिपल इंटू रेट, करेक्ट। तो इस तरह से हम यूज कर लेते हैं, जैसे इस स्टेटमेंट में हमें रेट फाइंड करना है तो वी डायरेक्टली अप्लाई दिस, रेट ऑफ इंटरेस्ट यू हैव टू फाइंड। अब आप कंपेयर कर लो व्हाट इज द सिंपल इंटरेस्ट, तो 476 माइनस 425, तो माय सिंपल इंटरेस्ट इज 51, तो सिंपल इंटरेस्ट इंटू 100 डिवाइडेड बाय प्रिंसिपल इंटू टाइम, ठीक है। ये आपने मेंशन कर दिया, 3 जाएगा 17 पे, 17 विल गो ऑन 25 एंड 25 विल गो ऑन 4, तो यहां से क्या हो जाएगा, जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है, रेट ऑफ इंटरेस्ट विल बी 4%, करेक्ट। तो आप क्या कह सकते हैं, योर आंसर इज ए, दैट इज 4%। सिमिलरली नेक्स्ट स्टेटमेंट इज व्हाट इट स्टेट्स, सिंपल इंटरेस्ट ऑन ए सर्टेन सम ऑफ रुपीज 1458, दिस अ प्रिंसिपल इज रुपीज 288, दैट इज अ सिंपल इंटरेस्ट, ठीक है। तो प्रिंसिपल इज गिवन, इंटरेस्ट इज गिवन, एंड देन इट इज गिवन दैट अ नंबर ऑफ इयर्स इज इक्वल टू रेट परसेंट पर एनम, ठीक है। तो देखिए हम क्या कह सकते हैं, हमें रेट ऑफ इंटरेस्ट फाइंड करना है, लेट्स से रेट ऑफ इंटरेस्ट इज इक्वल टू सिंपल इंटरेस्ट 288 इंटू 100 डिवाइडेड बाय प्रिंसिपल 1458 इंटू टाइम। अब ये क्वेश्चन में गिवन है कि जो नंबर ऑफ इयर्स है वो सेम टू सेम है रेट ऑफ इंटरेस्ट के, मेक इट एज आर, तो आर विल गो देयर, दैट इज आर स्क्वायर इक्वल टू 288 इंटू 100 डिवाइडेड बाय 1458, 2 विल गो ऑन 144 एंड 2 विल गो ऑन 729, ठीक है। अब आप आर का वैल्यू फाइंड कर सकते हैं, अब स्क्वायर रूट हो जाएगा इसका, 144 का स्क्वायर रूट 12 हो गया, 100 का 10 हो जाएगा, 729 का 27 हो जाएगा, 3 विल गो ऑन 9 एंड 3 विल गो ऑन 4, करेक्ट। तो यहां पर जो हमारा आंसर हो जाएगा 40/9%, ठीक है, दिस इज द रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो आपको बेसिक सा कॉन्सेप्ट तो यूज करना था, क्योंकि क्वेश्चन में हमें गिवन है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है दैट इज सेम एज टू टाइम, तो अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट टाइम के इक्वल है, ठीक है, तो हम जहां पे हमें टाइम टी पुट करना था उस प्लेस पे हमने आर पुट कर दिया और क्रॉस मल्टीप्लाई करके हम अपने क्वेश्चन का आंसर फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए पहले हम एक बार जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस हैं, एक बार हम उनको अंडरस्टैंड कर लेते हैं, ठीक है, फिर साइड बाय साइड वी विल जस्ट ट्राई टू सॉल्व द स्टेटमेंट्स, करेक्ट। अब उसके पास जो सेकंड टाइप ऑफ क्वेश्चन आता है, दैट्स अबाउट व्हेन रेट ऑफ इंटरेस्ट इज डिफरेंट फॉर डिफरेंट इयर्स, ठीक है। जैसे माय प्रिंसिपल इज पी, अब आपको ये कह दिया अभी 4 फर्स्ट T1 इयर्स रेट ऑफ इंटरेस्ट इज R1%, ठीक है। सिमिलरली फॉर नेक्स्ट T2 इयर्स रेट ऑफ इंटरेस्ट इज R2%, एंड फॉर नेक्स्ट T3 इयर्स
रेट ऑफ इंटरेस्ट इज R3%, ठीक है। तो डिफरेंट ईयर्स के लिए जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो क्या है, डिफरेंट है, करेक्ट। अब आपने इसको यूज करके यूजिंग दिस वी हैव टू फाइंड द सिंपल इंटरेस्ट, करेक्ट। तो देखिए क्या प्रोसेस अप्लाई करते हैं कि जब रेट ऑफ इंटरेस्ट डिफरेंट हो, उस केस में अलग अलग टाइम पीरियड्स के लिए व्हेन वी हैव द डिफरेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है, उसमें हम क्या अप्लाई करते हैं, वी जस्ट मेक इट एज सिंपल इंटरेस्ट इक्वल टू प्रिंसिपल इंटू R1T1 प्लस R2T2 प्लस R3T3, ठीक है, डिवाइडेड बाय 100। ये हमारा बेसिक सा कॉन्सेप्ट है, हम इस बेसिक फॉर्मूले को यूज करते हैं, ठीक है, यहां से हमारे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, दिस इज द सिंपल इंटरेस्ट। जैसे लेट मी जस्ट स्टार्ट विद ए क्वेश्चन, ए पर्सन लेंड्स ₹2000 ऑन सिंपल इंटरेस्ट, फॉर फर्स्ट टू ईयर्स रेट ऑफ इंटरेस्ट इज 10%, फॉर नेक्स्ट टू ईयर्स रेट ऑफ इंटरेस्ट इज 20%। क्वेश्चन है अभी व्हाट विल बी द अमाउंट आफ्टर 4 years, तो वी हैव टू फाइंड द अमाउंट। तो जस्ट पुट हियर सिंपल इंटरेस्ट इक्वल टू प्रिंसिपल इज 2000, फॉर फर्स्ट टू ईयर्स रेट ऑफ इंटरेस्ट इज 10%, 2 into 10, फॉर नेक्स्ट टू ईयर्स रेट ऑफ इंटरेस्ट इज 20%, 2 into 20, ठीक है, ये टोटल हो गया अभी R1 into T1 प्लस R2 into T2 डिवाइडेड बाय 100, करेक्ट। दिस यू हैव टू सॉल्व, तो 2000 इंटू 20 प्लस 40 कितना हुआ, 60 डिवाइडेड बाय 100, दिस इज कैंसल्ड आउट, तो यहां से ये वैल्यू आ गया 1200, ठीक है। अब आपने प्रिंसिपल में 1200 ऐड कर दिया, तो माय अमाउंट विल बी इक्वल टू 3200, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं कि इस स्टेटमेंट के अंदर ये हमें डिफरेंट ईयर्स के लिए डिफरेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट गिवन था, ठीक है। तो इस चीज को यूज करके जो टोटल हमारे पास में यहाँ पर इंटरेस्ट आपका बनेगा 1200 आ जाएगा, ठीक है, और प्रिंसिपल में आपने इंटरेस्ट को ऐड कर दिया 2000 प्लस 1200, तो टोटल जो आपके पास अमाउंट है दैट अमाउंट विल बी इक्वल टू 3200। ठीक है, लेट्स टेक वन मोर क्वेश्चन हियर ऑफ दिस टाइप, ठीक है। देखिए अब ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्वेश्चन है, कॉन्सेप्ट तो सेम है हमारा। इन ए फिक्स्ड डिपॉजिट स्कीम द रेट ऑफ इंटरेस्ट फॉर फर्स्ट टू ईयर्स इज 3%, फॉर नेक्स्ट 3 years इज 8%, एंड फॉर द पीरियड बियॉन्ड 5 years इज 10%। ए मैन गेट्स ₹1520 एज ए सिंपल इंटरेस्ट फॉर 6 years, ठीक है। तुम्हारा क्वेश्चन है हाउ मच डिड ही डिपॉजिट, प्रिंसिपल आपको फाइंड करना है, तो वी नो दैट लेट्स से प्रिंसिपल इज पी इंटू R1T1, तो 2 into 3 प्लस R2T2 3 into 8 प्लस वन मोर ईयर इज देयर, क्योंकि टोटल ईयर्स आर 6 एंड रेट ऑफ इंटरेस्ट इज 10%, ठीक है, क्योंकि 5 years के बियॉन्ड जितने भी ईयर्स होंगे उन सब ईयर्स के लिए जो रेट ऑफ इंटरेस्ट रहेगा वो 10% है, और टोटल हमें जो इंटरेस्ट मिल रहा है यहां पर वो मिल रहा है 1520, करेक्ट। अब आपको इसे सॉल्व करके प्रिंसिपल का वैल्यू फाइंड करना है, तो P इंटू 2 into 3 6 प्लस 3 into 8 24 30 एंड 10 40, तो 40 डिवाइडेड बाय 100 इक्वल्स टू 1520, ठीक है। हेयर आई कैन से प्रिंसिपल विल बी 1520 इंटू 100 डिवाइडेड बाय 40, जस्ट सॉल्व, ठीक है। So 2 will go on, like 4 will be cancelled out, 4 will go on 3 and 8, okay. So after solving that I can say the principal will be equal to ₹3800, correct. So our answer will become, second option is our answer. If we simplify this, so simplify karne ke baad mein jo principal aayega, that will be ₹3800. ठीक है, अब देखिए इसके बाद नेक्स्ट टाइप ऑफ क्वेश्चन है, ये बहुत होते हैं यूज, जैसे हमें गिवन होगा अभी सम बिकम्स एन टाइम्स इन टी ईयर्स, ठीक है। लाइक फॉर एग्जांपल इफ आई से ए सम बिकम्स 10 times in
40 years. ठीक है, द क्वेश्चन इज फाइंड द रेट ऑफ इंटरेस्ट परसेंट. आपने कुछ पैसा इन्वेस्ट किया, ठीक है, और सिंपल इंटरेस्ट के ऊपर वो जो मनी था 10 टाइम्स हो जाता है 40 इयर्स के अंदर. हमें रेट ऑफ इंटरेस्ट फाइंड करना है, करेक्ट. तो देखिए हाउ टू फाइंड द रेट ऑफ इंटरेस्ट. देखो एक तो हमारा बेसिक वे होता है. बेसिक वे कैसे, लेट से प्रिंसिपल इज 1, तो इट बिकम्स 10 टाइम्स, तो अमाउंट विल बी 10. अब ये ध्यान रखना है, बच्चे यहां गलती कर जाते हैं कई बार, वो इस 10 को इंटरेस्ट ले लेते हैं. इंटरेस्ट नहीं, पैसा 10 टाइम्स हुआ है, तो प्रिंसिपल 1 है तो अमाउंट कितना हो गया 10. और यहां से अगर हम सिंपल इंटरेस्ट फाइंड करें तो सिंपल इंटरेस्ट कितना हो जाएगा, 9 हो जाएगा, ठीक है. और टाइमिंग हमें गिवन है 40 इयर्स. अब आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट फाइंड करना है, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट जो होगा वो होगा सिंपल इंटरेस्ट इंटू 100 डिवाइडेड बाय प्रिंसिपल इंटू टाइम, करेक्ट. दैट वी हैव टू सॉल्व. 0 इज कैंसल्ड आउट, 2 विल गोन 2, 2 विल गोन 5, तो मेक इट एज 45/2. तो 45/2, तो योर आंसर विल बी 22.5%. तो आपने जो सॉल्व किया इसके बेसिस पे, ठीक है, तो 10 टाइम्स हो रहा है 40 इयर्स के अंदर, तो बेस्ड ऑन दैट हम ये कह सकते हैं कि जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा दैट विल बी 22.5%. अब देखो इसकी शॉर्ट ट्रिक क्या होती है. शॉर्ट ट्रिक बिल्कुल सिंपल है. जैसे 10 टाइम्स हुआ तो आपने क्या करना है, 10-1, 9 इंटू 100 डिवाइडेड बाय टाइमिंग, ठीक है, ये हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट आ जाएगा. रेट ऑफ इंटरेस्ट कैसे फाइंड करेंगे, रेट ऑफ इंटरेस्ट विल बी इक्वल टू n-1 इंटू 100 डिवाइडेड बाय टी, ठीक है. और वहीं अगर आपको क्वेश्चन में टाइम फाइंड करना है तो दैट वुड बी n-1 इंटू 100 डिवाइडेड बाय आर. इफ यू हैव टू फाइंड द टी, तो टी कैन बी फाउंड बाय यूजिंग इट लाइक n-1 इंटू 100 बाय आर. एंड इफ यू हैव टू फाइंड द टी टाइम, दैट इज n-1 इंटू 100 बाय टी. तो इस तरह से आप इसको सॉल्व करके अपने क्वेश्चन का आंसर फाइंड आउट कर सकते हैं, करेक्ट. अब देखो जस्ट लेट मी हैव ए क्वेश्चन हेयर. ए सम बिकम्स 5 टाइम्स इन 2 ईयर्स, तो वी हैव टू फाइंड रेट ऑफ इंटरेस्ट. देखो रेट ऑफ इंटरेस्ट फाइंड करना है, 5 टाइम्स हुआ इट मींस 5-1, 4 इंटू 100 डिवाइडेड बाय टाइम, करेक्ट. तो माय रेट ऑफ इंटरेस्ट विल बी 200%, करेक्ट. ओके, व्हाट यू कैन से, योर आंसर विल बी ए. अकॉर्डिंग टू दिस क्वेश्चन द रेट ऑफ इंटरेस्ट विल बी 200%. Let's say one more question here. It states you that a sum of money placed at simple interest double itself in 5 years. Okay. The question is in how many years it becomes 8 times. ये आपने कुछ पैसा simple interest पे invest किया, तो पहले तो क्या हो जाता है double. देखो आप ऐसे भी कर सकते हैं. मान सपोज principal 1 है, amount हो गया double. इसका मतलब interest कितना मिला 1, और कितने years में मिला, ये मिला आपको 5 years. करेक्ट. अब कहता है कि मुझे इस प्रिंसिपल को 8 टाइम्स करना है. अब 8 टाइम्स करना है, इसका मतलब क्या हुआ, हमें इंटरेस्ट कितना चाहिए, 7. इंटरेस्ट कितना चाहिए, 7. तो देखिए 1 टाइम इंटरेस्ट आपको मिलता है 5 इयर्स में, और 7 टाइम इंटरेस्ट मिलेगा आपको 5 × 7, दैट विल बी 35 इयर्स, करेक्ट. व्हाट आई कैन से, ए इज माई आंसर. इन हाउ मेनी इयर्स इट विल बिकम 8 टाइम्स, तो हम ये कह सकते हैं अभी 8 टाइम्स मेक करने के लिए आपको जो टाइमिंग लगेगा कितना लगेगा, 35 इयर्स. अगेन कंपेयर, देखिए हमने किया क्या है कि पहले आपका प्रिंसिपल हुआ डबल, क्योंकि योर इट प्लेस ट्वाइस, तो प्रिंसिपल 1 है, अमाउंट 2 हो गया, तो इंटरेस्ट कितना मिला आपको, 1. तो 1 रुपीज इंटरेस्ट हमें मिलता है कितने ईयर्स में, 5 ईयर्स में. अब हमें क्या करना है, प्रिंसिपल को 8 टाइम्स करना. 8 टाइम्स का मतलब क्या है कि इंटरेस्ट मिलेगा हमें 7. तो 1 रुपीज का इंटरेस्ट मिलता है आपको 5 इयर्स में, तो 7 रुपीज का इंटरेस्ट मिल जाएगा, 5 × 7, दैट विल बी 35 इयर्स. हियर आई कैन से ए इज माय आंसर. और अगर इसी क्वेश्चन को हम सेकेंड अप्रोच से करें, जैसे हम पहले कर रहे थे, आपने पैसे को इन्वेस्ट किया और डबल हो जाता है 5 इयर्स में,
तो पहले हमने रेट ऑफ इंटरेस्ट फाइंड किया, भी डबल हो रहा है तो 2 माइनस 1 इंटू 100 डिवाइडेड बाय 5, तो आप सॉल्व करेंगे तो यू विल गेट रेट ऑफ इंटरेस्ट विल बी इक्वल टू 20%, करेक्ट। अब हमें बताना है भी इन हाउ मेनी इयर्स इट विल बिकम 8 टाइम्स। अब 8 टाइम्स होना है, टी आपको फाइंड करना है। अब 8 टाइम्स हुआ तो 8 माइनस 1 7 इंटू 100 डिवाइडेड बाय रेट 20, यू जस्ट सॉल्व इट 5, तो टाइमिंग विल बी इक्वल टू 35 ईयर्स, ठीक है। तो इसके बेसिस पे आई कैन से दैट कि इस तरह से अगर हम यहां पे टाइमिंग फाइंड करेंगे दैट विल बी 35 ईयर्स, ए इज द आंसर, राइट। तो उसके बेसिस पे वी कैन जस्ट अप्लाई दिस, ऑल दिस क्वेश्चन आर ऑन द सेम लाइन्स, तो लेट मी जस्ट हैव सम मोर क्वेश्चन हियर, ठीक है। चेंज इन द रेट ऑफ इंटरेस्ट एंड व्हेन चेंज इन टाइम इज गिवन, लाइक फॉर एग्जाम्पल इट्स गिवन दैट इफ रेट ऑफ इंटरेस्ट इंक्रीजेस फ्रॉम 6.5% टू 8%, ठीक है, ए मैन्स एनुअल इनकम इंक्रीजेस बाय ₹4,050। रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो हमें पहले जो मिल रहा था दैट वॉज एट 6.5% एंड नाउ वी आर गेटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट एट 8%, ठीक है। और उससे हमारा इनकम में जो ओवरऑल इंक्रीज होता है वो होता है ₹4,050 का। अब देखो वन अप्रोच इज दैट वन मेक इट एज प्रिंसिपल टू बी पी, पहले हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट 8% था वन ईयर का, दिस इज द इंटरेस्ट, बट नाउ वी आर गेटिंग दैट इंटरेस्ट, और इससे पहले कितना था, ये 6.5% था इंटू 1/100, और दोनों के बीच में जो डिफरेंस है दैट इज 4050, ठीक है। तो एक अप्रोच तो हमारी ये है कि इसको यूज करके वी कैन फाइंड द प्रिंसिपल, करेक्ट। फिर इसके बाद जो सेकेंड अप्रोच है, सेकेंड अप्रोच में क्या है भी, जैसे हमें दे रखा है भी इनकम इंक्रीजेस बाय 4050, तो ये जो 4050 है ये एक तरह से इंटरेस्ट ही है हमारे पास में, और कितने इयर्स का इंटरेस्ट हमें एक्स्ट्रा मिल रहा है, ये वन ईयर में, और जो इंक्रीज रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो मेरा 1.5% है, करेक्ट। प्रिंसिपल आपको फाइंड करना, तो दैट इज सिंपल इंटरेस्ट इंटू 100 डिवाइडेड बाय रेट ऑफ इंटरेस्ट इंटू टाइम, ठीक है। ये आप सॉल्व कर दीजिए, 4050 इंटू 100 डिवाइडेड बाय 15 इंटू 10, 5 विल गोन 3 एंड 5 विल गोन 2, ऐसे यहां डिवाइड कर लेंगे 3 विल गोन 1 देन 10 दैट इज 135, तो जस्ट मल्टीप्लाई देम, करेक्ट। तो व्हाट यू विल गेट, यहां से हमारा जो आंसर हो जाएगा, इस तरह से हम प्रिंसिपल फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। ये हो जाएगा जैसे हमने सॉल्व किया 1350 इंटू 2, तो दैट इज 2700 इंटू 100, तो माई फाइनल आंसर विल बी 2,70,000, ठीक है। तो यहां से ए हमारे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा कि बेस्ड ऑन दैट अगर हमें कैपिटल फाइंड करना है तो माई आंसर विल बी 2,70,000, करेक्ट। तो ऑल दीज आर क्वेश्चन बेस्ड ऑन द सेम पॉइंट। फिर इसके बाद में हमारे पास में नेक्स्ट पॉइंट आता है कि व्हेन सपोज वी हैव सम मनी विद अस, लाइक वी हैव ए रुपीज विद मी, और ये जो ए रुपीज है इसको मैंने 3% में डिवाइड कर दिया डिफरेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है। लेट से फर्स्ट पर्सन इज ए, सेकेंड इज बी एंड थर्ड इज सी, ठीक है। अब जैसे ए को मैंने पैसा दिया, लेट से आई हैड गिवन मनी टू ए एट R1% 41 ईयर्स, बी को मनी दिया R2% 42 ईयर्स, और सी को मैंने पैसा दिया R3% 43 ईयर्स, ये हमें गिवन है। तो हमारे पास में एक पर्सन के पास में टोटल अमाउंट था ए, और उस टोटल अमाउंट को उसने 3% में डिवाइड कर दिया एबीसी के अंदर, ठीक है। और एबीसी में डिवाइड करने पे उसे अलग अलग पर्सन को अलग अलग रेट ऑफ इंटरेस्ट गिवन है, तो लास्ट में ये कहता है कि जो सिंपल इंटरेस्ट मिल रहा है फ्रॉम ऑल द 3% दैट इज इक्वल, द सिंपल इंटरेस्ट दैट इज रिसीविंग फ्रॉम ऑल द 3% इज इक्वल। द क्वेश्चन इज इन व्हाट रेशियो ही हैड गिवन द मनी, किस रेशियो में उसने पैसे को डिवाइड किया हुआ है, ठीक है।
तो देखिए इसमें ना दो ट्रिक्स है वैसे तो, बाकी तो आप जनरल भी फाइंड कर सकते हैं। तो जैसे फर्स्ट होता है भी व्हेन एसआई इज इक्वल, इन दैट केस यू कैन अप्लाई दैट ट्रिक दैट वन अपॉन आर वन टी वन इज टू वन अपॉन आर टू टी टू इज टू वन अपॉन आर थ्री टी टू। तो व्हेन सिंपल इंटरेस्ट इज इक्वल, इन दैट केस द रेशियो इन विच मनी इज गिवन विल बी वन अपॉन आर वन टी वन इज टू वन अपॉन आर टू टी टू इज टू वन अपॉन आर थ्री टी थ्री, करेक्ट। और ये आपका क्या आ जाएगा, रेशियो आ जाएगा जिस रेशियो में आपने मनी को डिवाइड किया हुआ है। और सेम क्वेश्चन में सिंपल इंटरेस्ट की जगह पे अगर हमें ये गिवन है कि अमाउंट इज इक्वल, व्हेन इट्स गिवन दैट अमाउंट इज इक्वल, ठीक है, तो उस केस में जो रेशियो बन जाएगा वो बन जाएगा वन अपॉन 100 प्लस आर वन टी वन इज टू वन अपॉन 100 प्लस आर टू टी टू इज टू वन अपॉन 100 प्लस आर थ्री टी थ्री। ये दो बेसिक से कॉन्सेप्ट हैं, ठीक है। मतलब व्हेन सिंपल इंटरेस्ट इज इक्वल फ्रॉम ऑल द पर्संस, तो इन दैट केस यू कैन वी हैव टू टेक द रेशियो, दैट रेशियो कैन बी फाउंड बाय अप्लाइंग दिस वे। और वही अगर अमाउंट इक्वल है तो उस केस में हम ये प्रोसेस लगा सकते हैं फॉर फाइंडिंग द रेशियो। जैसे दिस स्टेटमेंट इज गिवन, लेट मी जस्ट सॉल्व इट, इसको हम दोनों वे से कर लेते हैं। ए सम ऑफ रुपीज 1440 इज लेंट आउट इन थ्री पार्ट्स इन सच ए वे दैट द इंटरेस्ट ऑन फर्स्ट पार्ट इज 2% फॉर 3 ईयर्स, सेकेंड पार्ट 3% फॉर 4 ईयर्स एंड थर्ड पार्ट 4% फॉर 5 ईयर्स, दैट्स इक्वल। वी हैव टू फाइंड द डिफरेंस बिटवीन द लार्जेस्ट एंड स्मॉलेस्ट वन, करेक्ट। तो देखो इसमें अब मेन इश्यू क्या है कि आपको डिफरेंस निकालना है लार्जेस्ट और स्मॉलेस्ट वन के बीच में। तो एक तो अगर हम बेसिक कंसेप्ट से करें, लेट से ए पर्सन को, उसने फर्स्ट पर्सन को ए रुपीज दिया 2% के हिसाब से 3 ईयर्स, तो ए इंटू टू इंटू थ्री अपॉन 100। बी पर्सन को बी रुपीज दिए, दैट इज 3 × 4/100। और सी पर्सन को सी रुपी दिया, सी इंटू 4 × 5/100। तो एक तरह से क्या आ गया, ये हमारे सिंपल इंटरेस्ट आ गए, इक्वल है। तो फ्रॉम हियर यू कैन से 6a विल बी इक्वल टू 12b विल बी इक्वल टू 20c। और यहां से हम a रेशो b रेशो c फाइंड कर लेंगे, एलसीएम 60 आ जाएगा, तो 10:5:3। ठीक है, तो व्हाट आई कैन से फ्रॉम हेयर, आई कैन से दैट ए रेशो बी रेशो सी जो है दैट विल बी 10:5:3, करेक्ट। अब आपको जैसे लार्जेस्ट और स्मॉलेस्ट में डिफरेंस निकालना है, देखो लार्जेस्ट 10 है, स्मॉलेस्ट कितना है 3, तो डिफरेंस कितना हो गया 7। तो 1440 इंटू 7 डिवाइडेड बाय 10, 5, 15 और 3, 18, इट विल गो ऑन 80। तो डिफरेंस बिटवीन द लार्जेस्ट एंड स्मॉलेस्ट वैल्यू विल बी इक्वल टू ₹560। ये हमारे क्वेश्चन का आंसर बनेगा, ठीक है। अब इसी को अगर हम शॉर्ट ट्रिक से अप्लाई करें, तो वी हैव टू फाइंड द रेशियो। द रेशियो कैन बी फाउंड बाय दिस वे, वन अपॉन आर वन टी वन 2 × 3, वन अपॉन आर टू टी टू 3 × 4, वन अपॉन 4 × 5, तो 1/6, 1/12, 1/20, एलसीएम विल बी 60, तो 10:5:3। तो अगर हम यहां पर इसे सॉल्व करें, तो सॉल्व करने का मतलब क्या है कि आपके पास जो रेशियो हो जाएगा दैट वुड बी 10:5:3, तो दैट इज द रेशियो इन विच मनी इज गिवन टू ए बी एंड सी। अब उसके बाद तो मेरा आंसर निकाल ही सकते हैं फिर, तो सेम प्रोसेस हो गया। So that simply helps us कि where rate of interest is different for the different years, in that case the ratio in which the money is given that could be found by this way, ठीक है। तो ये इसे बहुत सिंपल कर देता है आपके क्वेश्चन को, ठीक है, यहां से हम अपना आंसर कर सकते हैं। और वही जैसे एज ए ट्रिक में मैंने आपको पहले ही बताया कि अगर हमें सिंपल इंटरेस्ट की जगह पर सपोज ये गिवन है कि अमाउंट इज इक्वल, इन प्लेस ऑफ द सिंपल इंटरेस्ट सपोज इट्स गिवन दैट अमाउंट इज इक्वल,
So that we can find by this way 1 upon 100 plus r1 t1 plus 1 upon 100 plus r2 t2 is to 1 upon 100 plus r3 t3. So from here you can take the ratio of amount. There is one more concept here, that is using of allegation in simple interest problem. So very specific question, like if I say a man has rupees 20,000 with him, total money with the man is rupees 20,000, and he has divided this money between two persons A and B. ए को जो पैसा उसने दिया है वो उसने दिया है 10% सिंपल इंटरेस्ट पे फॉर 2 ईयर्स, और सिमिलरली बी को जो पैसा दिया है 15% सिंपल इंटरेस्ट पे फॉर 2 ईयर्स. तो ए मैन हैज टोटल रुपीज 20,000 विद हिम, और 20,000 को 2% में डिवाइड कर दिया ए और बी के अंदर, ठीक है. ए को जो पैसा दिया है वो गिवन है 10% पे 2 ईयर्स के लिए, और बी को गिवन है 15% पे 2 ईयर्स के लिए. फिर हमें क्वेश्चन में ये गिवन है कि टोटल सिंपल इंटरेस्ट रिसीव्ड फ्रॉम द पर्सन एट द एंड ऑफ 2 ईयर्स दैट्स इक्वल टू 5200 रुपीज. तो ये बताना है भी हाउ मच मनी वाज गिवन टू ए एंड हाउ मच मनी वाज गिवन टू बी, ठीक है. तो देखिए बेसिक रूल तो ये स्टेट करता है, लेट से ए को पैसा दिया आपने ए, और जो मनी दिया ये आपने दिया 10% के अकॉर्डिंगली 2 ईयर्स में, दिस इज द इंटरेस्ट. अब बी को आपने पैसा दिया दैट इज 20,000 माइनस 15% पे 2 ईयर्स के लिए डिवाइडेड बाय 100, और ये जो टोटल सिंपल इंटरेस्ट है ये हमारा होगा 5200, ठीक है. अब आपने इसको सॉल्व करके ए का वैल्यू फाइंड करना है, ठीक है. ए का अप्रोच तो ये है, आप इसे कैलकुलेट भी करेंगे तो 100 विल गो देयर, तो 20 ए प्लस 6 लाख माइनस 30 ए इक्वल टू 5,20,000, ठीक है. तो यहां से ए का वैल्यू आ जाएगा 8,000, ठीक है. 8,000 रुपीज होगा ये आपका रहेगा ए के लिए, ठीक है. अब इसी क्वेश्चन को अगर हम एलिगेशन से करें तो उसमें क्या रहता है, देखिए ये 10% आपका इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट रेट है. सेकंड केस में यहां 15 है, और एवरेज जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो हम यहां से फाइंड कर लेंगे. टू ईयर्स का आपका रहेगा 5200 रुपीज 20,000 पे, तो एवरेज रेट ऑफ इंटरेस्ट हम फाइंड कर सकते हैं दैट इज 13%, ठीक है. 13 आपने यहां राइट कर दिया, 15 माइनस 13 2, और ये हो जाएगा 3. तो रेशो आ गया 2:3. तो 20,000 को आप 2:3 में डिवाइड कर दो, 8,000 एंड 12,000, दैट्स योर आंसर, ठीक है. इसको हम सोल्व कर सकते हैं, तो यहां से हमारा जो आंसर रहेगा दैट वुड बी 8,000 रुपीज, करेक्ट. मतलब ये एक एप्लीकेशन है, दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन कैन बी सोल्व बाय यूजिंग द एलिगेशन ऑल्सो, एंड जनरली तो जैसे हमारे पास मेथड होता है उससे तो हम इसे सोल्व कर ही सकते हैं, राइट. So that's for today's class. ठीक है, इसमें हमने we have just understood the concept of the simple interest type issues, right? In the next session we will discuss some more type of questions based on the compound interest.